दो बिल्लियां और बंदर। मॉरल: आपस की लड़ाई में तीसरा फायदा उठाता है। एक बार की बात है, दो बिल्लियां रास्ते में जा रही थीं। अचानक उन्हें एक रोटी का टुकड़ा मिला। दोनों उसे खाना चाहती थीं। पहली बोली, यह मेरी है। दूसरी बोली, नहीं, मैंने पहले देखी। वो आपस में लड़ने लगी। फिर उन्होंने फैसला किया कि किसी तीसरे को न्याय करने दें। वे पास के पेड़ पर बैठे बंदर के पास गईं। बंदर चालाक था। उसने कहा, मैं रोटी बराबर बांट दूंगा। उसने रोटी को दो टुकड़ों में बांटा, लेकिन एक टुकड़ा बड़ा था। उसने बड़े टुकड़े में से थोड़ा खा लिया। अब दूसरा बड़ा लगने लगा। फिर उसने उसमें से भी थोड़ा खा लिया। ऐसे करते करते उसने पूरी रोटी खा ली। बिल्लियां दुखी होकर रह गईं। सीख: जब आपस में झगड़ते हैं तो दूसरों को फायदा होता है। मिल बांट कर रहना चाहिए।